जमीन खोदकर जैसे ही एक कीड़ा बाहर निकलता है झाड़ियों से, वैसे ही एक चिड़िया का बच्चा निकलकर उसे दबोच लेता है। चिड़िया के बच्चे को वह कीड़ा बहुत ही ज्यादा प्यारा लगता है, इसलिए वह उसे अपने साथ घर ले जाता है। उसी के साथ किताबें पढ़ता, उसी के साथ सोता, उसी के साथ मस्ती से पूरा दिन गुजारता। आज इसने कीड़े को कैप और सैंडल पहना दी। एक रात जब चिड़िया का बच्चा उठता है तो कीड़ा वहाँ नहीं होता है। वह परेशान हो जाता है और इधर उधर ढूंढना शुरू कर देता है। तभी वह देखता है कि उसका दोस्त एक कीड़ा खा रहा था। तभी वह अपने दोस्त को उठा के पटक देता है और उसके मुंह से कीड़ा निकाल लेता है। रहा था कि कीड़ा मर गया, लेकिन जैसे ही वह थोड़ी हरकत करता है वो उसे प्यार से खिलाने लगता है। तभी उसके बगल में वो कीड़ा आ जाता है जो उसका असली दोस्त था। का बच्चा दूसरे कीड़े को फेंक देता है और अपने असली दोस्त के साथ खेलने लगता है। आपके प्यारे दोस्त का क्या नाम है, कमेंट करके जरूर बताना।